कभी कभी ऐसी खांसी होती है कि मेरी जान निकल जाती है। अच्छा, अब इसकी भी दवाई दे दो। मैं तुम्हें एक ऐसा फॉर्मूला बता रहा हूं, तो तुम्हें करना क्या है, 1 चम्मच लेना शहद का और उसमें आधा चम्मच घोलना सेंधा नमक का, अच्छी तरह से उसकी चटनी सी बना लेना और उसको ऐसे ऐसे करके चाटना उसी चम्मच से। और ये जो तुम्हें कफ होता है ना, खांसी होती है, ये किसी भी कफ सिरप से ठीक नहीं हो सकती, ये एलर्जिक कफ है। और इसके आधे घंटे बाद तुम्हें क्या करना है, जब ये शहद और नमक चाट लोगे, ब्लैक कॉफी पीनी है, यानी गर्म पानी में आधा चम्मच कॉफी का घोलना और उसे पी जाना। और जो खांसी सालों से ठीक नहीं हो रही थी, वो 2-3 बार ऐसा करने से ठीक हो जाएगी।